हेलो दोस्तों, स्टडी ऑफ फार्मा में आप सभी का स्वागत है। मैं एमडी रेजा। आज हम लोग चर्चा करेंगे कि आप बहुत सारे जो पेशेंट होते हैं उनको खांसी होने के बाद वह सोच में पड़े रहते हैं कि हम कौन सी दवा लें, कौन सी कफ सिरप लें, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे कफ सिरप अवेलेबल होते हैं, इसीलिए वह नहीं ले पाते हैं। तो चलिए आज के लिए आपके लिए कौन सी कफ सिरप बेस्ट रहेगी इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले समझेंगे कि कफ सिरप का प्रकार जो होता है वह दो प्रकार का होता है। वह ड्राई कफ सिरप होता है, एक ड्राई कफ सिरप जिसे हम नॉन प्रोटेक्टिव कफ सिरप कहते हैं। नॉन प्रोटेक्टिव कफ सिरप वह कफ सिरप जिसमें सूखी खांसी या बिना बलगम वाली खांसी में काम आने वाली, सूखी खांसी या बिना बलगम जिसमें बलगम नहीं आती हो, वह ड्राई कफ सिरप के अंतर्गत आते हैं। और दूसरा होता है वेट कफ सिरप। वेट कफ सिरप क्या होता है? वेट कफ सिरप को हम क्या कहते हैं? प्रोडक्टिव कफ सिरप, जिसमें कफ या बलगम वाली खांसी में काम आने वाली, जिसमें कफ या बलगम बनता हो, वह वेट कफ सिरप के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए ड्राई कफ सिरप का उपचार देखेंगे और वेट कफ सिरप का उपचार। देखिए, सूखी खांसी होने पर ड्राई या D4 ड्राई और D4 डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो सूखी खांसी व नाक बहने पर ड्राई कफ सिरप, रनिंग नोज। तो इसका जो कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन, किस सॉल्ट का मेडिसिन का उपयोग करेंगे, किस सॉल्ट का कफ सिरप का यूज करेंगे, वह सॉल्ट होगा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और क्लोरोफिनाइरेमीन और डाइफिनाइल हाइड्रामीन। इसका जो सॉल्ट नेम ये हो गया, और ब्रांड नेम जो इसका आता है वह एलेक्स कंपनी का यूज हम लोग, मार्केट में एलेक्स नाम का सिरप है, उसका यूज करेंगे हम। सूखी खांसी या नाक बहने पर या सूखी खांसी या नाक से पानी आने पर वह एलेक्स कफ सिरप का यूज हम लोग करेंगे। एलेक्स कफ सिरप में भी इसका है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और हाइड्रोब्रोमाइड और फिनाइलफिरीन और हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरमफिनॉल हाइड्रोजन है, इसका यूज करेंगे। अब दूसरा होता है सूखी खांसी, नाक बहना, नाक से पानी आना, यानी कि ड्राई कफ और रनिंग नोज और कंगेशंस, यानी कि सूखी खांसी हो, नाक बहता हो और तुरंत वह बंद हो जाए, नाक जैसे बंद हो जाता है कभी कभी। तो इसके लिए कौन सी कफ सिरप का यूज करेंगे? तो इसके लिए जो कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन होगा वह डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और क्लोरमफिनाइरमीन और फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड। इसके लिए हम यूज करेंगे वह ये कंपनी के मैकबेरी कंपनी का एक मेडिसिन आता है, उसके लिए यह उपयोग करेंगे हम लोग। अब आता है कफ सप्रेसेंट, यानी कि कफ को अलग करने के लिए। तो अपवाइड्स और इथाइल मॉर्फिन, फ्लोकोडिन्स और नोनोपॉइड्स जो नॉसकैपिन्स और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन्स और क्लोरमफिनॉल से इसका उपयोग करेंगे। एंटीहिस्टामिन्स के लिए क्लोरमफिनॉल्स, फिनारमिन्स और डाइफिनाइल हाइड्रामीन और प्रोमेथाइजिन, इसका यूज हम लोग करेंगे कफ को अलग करने के लिए। अब दूसरा है वेट कफ सिरप, यानी कि बलगम वाली खांसी के लिए। तो बलगम वाली खांसी के लिए एक्सपेक्टोरेंट जो कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन होगा ब्रोंचियल सेक्रेशंस एनहांसर्स, जिसका सॉल्ट कम जो होगा उस मेडिसिन, उस कफ सिरप का, वो सोडियम और पोटासियम सिट्रेट
और गियोफेनिसिन्स और अमोनियम क्लोराइड, टोलू बाल्सम्स और वास्का। इसके लिए हम जो यूज करेंगे वह मार्केट में इसका ब्रांड नेम जो होता है वह एस्कोरिल प्लस करके आता है, जिसमें ब्रोमोमेथेन्स भी है, हाइड्रोक्लोराइड्स भी है और यह इसका नाम है एक्सपेक्टोरेंट। इसके लिए हम एस्कोरिल प्लस का यूज करेंगे। अब आता है इसमें मिकोलाइटेसिस यानी कि गाढ़े बलगम के लिए हम किसका यूज करेंगे, तो ब्रोमोक्सिन्स और एम्ब्रोडोक्सिल्स एस्थाइल्स। इसके लिए हम यूज करेंगे इस मेडिसिन का एस्कोरिल प्लस का। अब जो होता है ब्रोंचोडाइलेटर्स। ब्रोंचोडाइलेटर्स क्या होता है कि हमारे खांसी होते होते जो उसे खांसी में जो बलगम होता है उसको पतला करने के लिए हम सॉल्ब्यूटामोल, लेवोसॉल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटेलिन्स का यूज करते हैं। वह कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन होगा एम्ब्रोक्सल्स, लेवोसॉल्ब्यूटामोल, एम्ब्रोक्सल, टर्ब्यूटालिन और गियोफेनिन्स और ब्रोंचोडाइलेटर्स का जो साइड इफ़ेक्ट होता है वह पल्पिटेशंस, न्यूरोनेस और रेस्टलेसनेस यानी कि नर्वसनेस यानी कि नर्वस सिस्टम्स जो होता है वह नर्वसनेस हो जाता है, काम करना थोड़ी बंद कर देती हैं। यह इसका साइड इफ़ेक्ट है ब्रोंचोडाइलेटर्स का। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी कफ सिरप के बारे में। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारा चैनल देखते रहिए, स्टडी ऑफ फार्मा चैनल। आज के लिए इतना है।